नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में बात करेंगे सर्दी जुखाम खांसी को ख़त्म करने का आयुर्वेदिक घरेलू उपाय के बारे में। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। नंबर 1 उपाय, तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से सर्दी जुखाम खांसी शीघ्र ही समाप्त होती है। नंबर 2, भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। नंबर 3, सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर सेवन करने से भी खांसी में आराम मिलता है। नंबर 4, पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन, चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेना भी खांसी में लाभदायक होता है। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।